सो है गाइस, वेलकम टू न्यू वीडियो। तो इस वीडियो को हम जल्दी से खत्म कर देंगे। तो ये पीसी बिल्ड वीडियो होने वाली है, तो इस वीडियो को हम जल्दी से खत्म कर देंगे ताकि कोई फटाका फोड़े तो हमें डिस्टर्ब ना हो। अभी वैसे आपको साउंड आ रहा होगा फटाका का, क्योंकि बहुत फूट रहा है। तो इस वीडियो को जल्दी से खत्म करते हैं। तो ये जो पीसी बिल्ड है ये आपको 45 का अराउंड पड़ जाएगा। स्ट्रीमिंग इससे अच्छी खासी होगी, लेकिन थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना होगा स्ट्रीमिंग में, क्योंकि इसमें i3 9100F है। तो स्ट्रीमिंग में कॉम्प्रोमाइज़ होगा तो वो देख लेना अपना। वीडियो एडिटिंग बहुत अच्छा होगा, 1660 है। और गेमिंग तो होगा ही, गेमिंग के लिए ही है, तो गेमिंग आराम से हो जाएगा। बस स्ट्रीमिंग में थोड़ा सा आपको ये करना पड़ेगा, कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। तो हमारा जो पहला कंपोनेंट है वो है हमारा प्रोसेसर, जो कि है इंटेल कोर i3 9100F, जो कि 9th जनरेशन डेस्कटॉप प्रोसेसर, और इसमें 4 कोर्स एंड 4 थ्रेड्स है और 4.2 गीगाहर्ट्ज़ का इसका बूस्ट क्लॉक स्पीड है। और ये बहुत अच्छा प्रोसेसर है। एफ सीरीज़ के बारे में मैंने हमेशा से तारीफ किया है, आप जानते ही एफ सीरीज़ को। और हमारा जो दूसरा कंपोनेंट है वो हमारा ग्राफिक्स कार्ड, जो कि गैलेक्स का GeForce GTX 1660 है, जो कि 6 GB का GDDR5 है और 192 बिट का DP है इसमें। तो ये बहुत अच्छा है। ये मैक्सिमम 3 डिस्प्लेस को सपोर्ट करता है। 1800 मेगाहर्ट्ज़ का बूस्ट क्लॉक स्पीड है इसका, और ये 8 Gbps का मेमोरी स्पीड देता है। तो ये बहुत अच्छा 1660 बहुत अच्छा एक ग्राफिक्स कार्ड है। मैं इसके बारे में हमेशा कहते रहता हूँ। और हमारा जो तीसरा कंपोनेंट है वो हमारा रैम। तो मैंने चूज़ किया रेड कलर के कॉर्सर 8 GB वेंजीनस, और ये कोई ये नहीं है, कलरफुल रैम नहीं है, ये DDR4 रैम है। और इसमें कोई मतलब कि RGB जलता नहीं है। ये 3244 का है, 2 स्टिक लगा लो, 16 GB रैम बहुत अच्छा चलेगा। और बात करें अपने मदरबोर्ड की, तो ये आसूस का EXB365M मदरबोर्ड जो है ये बहुत अच्छा मदरबोर्ड है। ये अभी कुछ महीनों पहले ही निकला था, मैंने इसको पहले भी बताया है। ये 7000 का मदरबोर्ड है, ओवरक्लॉकिंग होगा इसलिए मैंने इसे चूज़ किया है। वरना MSI जिंदाबाद 3-4 हज़ार का है, आप चाहे तो वो लगा सकते हैं। आपका कॉस्ट घट जाएगा, कम से कम 42 to 43 के हो जाएगा। आप चाहे तो किसी कोई SSD लगा सकते हैं, चाहे तो SSD अगर आप MSI का लेते हैं तो 3 to 4,000 प्राइस उसका मैंने देखा था। और बात करें अपने स्टोरेज की, तो Seagate का न्यू बैराकूडा, जो कि बहुत अच्छा हार्ड डिस्क है, 1 TB का हार्ड डिस्क है। और ये 64 MB कैश वाला है, 6 Gbps का स्पीड देता है। और ये बहुत अच्छा मुझे लगता है ये स्टोरेज डिवाइस की तरफ से। मैं इसे पर्सनली यूज़ भी करता हूँ, अभी तक इससे मैं कुछ खराबी नहीं आया। मैं इसे 7 या 8 महीने से यूज़ कर रहा हूँ, बहुत अच्छा चल रहा है ये। और कभी भी मतलब कि बूटअप लेट नहीं होता है। भले ही मैंने एक SSD भी लगाई है किंगस्टन का 240 GB, तब भी बहुत अच्छे चलते हैं। मेरे गेम्स ज़्यादातर हार्ड डिस्क में रहते हैं, तो बहुत अच्छा गेम्स का भी मुझे परफॉर्मेंस मिला है, इसलिए मैं इसी को कहता हूँ। और बात करें अपने पावर सप्लाई की, तो VS का कॉर्सर का VS 550, जो कि 550 वाट का पावर सप्लाई है, बहुत अच्छा है। ये इनफ है। अगर आप ओवरक्लॉकिंग करेंगे तब आपको 600 लगाना पड़ेगा, वो अलग बात है। तब तक के लिए आप इसी को यूज़ करें। और कैबिनेट की बात करें तो वही मेरा फेवरेट कॉर्सर कार्बाइड सीरीज़, जो कि LED बैकलाइट के साथ आता है, तो ये बहुत अच्छा लगता है ये कैबिनेट। इसके साथ आपको फैंस भी फ्री मिलते हैं। और ये मिड टावर है, तो मिड टावर आप जानते ही है, मुझे कुछ बताने की जरूरत नहीं है, आप इंटेलिजेंट है तो आप जानते ही होंगे मिड टावर अच्छा रहता है पीसी बिल्ड के लिए। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट पे बताइए। और अगर आपको कोई और कस्टम बिल्ड चाहिए, जैसे कि कोई बिल्ड चाहिए, तो आप मुझे डिस्क्रिप्शन मतलब कि कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपके लिए वैसा पीसी बिल्ड ला दूंगा। और अगर आपको थोड़ा सा और डाउट है या पीसी बिल्ड करना है आपको, तो आप डिस्कॉर्ड पे आ जाइए। डिस्कॉर्ड का लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, वहाँ पे टेक प्रॉब्लम्स पे आ जाइएगा। मैं हमेशा 8 से 9 के बीच में रहता हूँ वहाँ पे, तो आप आ जाइएगा, मैं आपके प्रॉब्लम सॉल्व कर दूंगा। और इस वीडियो को लाइक कर देना अगर अच्छा लगे, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना जिन्हें पीसी बिल्ड करना है या जो करने वाले हैं, जो कि बजट गेमर्स है। और चैनल पे एक ट्राइपॉड का गिव अवे चल रहा है, तो अगर आपको इंटरेस्ट है तो उस वीडियो को देख लीजिए, मैंने कल ही पोस्ट किया था। आप चाहे तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा गिव अवे वीडियो बोल के, तो उसे प्लीज चेकआउट कर लेना। और अगर आपके पास थोड़ा सा भी टाइम है, थोड़ा सा भी, तो आप एक बार मेरा चैनल चेकआउट करें। पीसी एडिट कंटेंट में इंटरेस्ट है तो आप मेरे चैनल को चेकआउट कर लें। अगर आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, और अगर अच्छा ना लगे तब भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि सब्सक्राइब करना अच्छा बात होता है, सेहत के लिए अच्छा होता है, और ये फ्री भी होता है। तो इसी साथ में वीडियो को एंड करना चाहूंगा। पीस आउट।